पटाया में टैक्सी सिस्टम गाइस, हाइलक्स गाड़ियाँ जो है ईसुजू की, टोयोटा हाइलक्स एंड ईसुजू की गाड़ियाँ जो है यहाँ पे टैक्सी के लिए यूज़ होती हैं। आप लोग देख सकते हैं। वेरी स्मूथ टैक्सी सिस्टम इन Pattaya. You can ride with 10 baht anywhere and very comfortable also. It's like God. It's the quality, man. It's like God. For me, I think it's not the human.